وينهون عن المنكر وأولئك هم المفلحون ولا تكونوا كالذين تفرقوا واختلفوا من بعد ما جاءهم البينات وأولئك لهم عذاب عظيم يوم تبيض وجوه وتسود وجوه فأما الذين اسودت وجوههم أكفرتم بعد إيمانكم فذوقوا العذاب بما كنتم تكفرون وأما الذين ابيضت وجوههم ففي رحمة الله بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله عدد ما خلق والحمد لله ملء ما خلق والحمد لله عدد ما في السماوات وما في الأرض والحمد لله عدد ما أحصى كتابه والحمد لله ملء ما أحصى كتابه والحمد لله عدد كل شيء والحمد لله ملء كل شيء سبحان الله عدد ما خلق سبحان الله ملء ما خلق سبحان الله عدد ما في السماوات وما في الأرض سبحان الله عدد ما أحصى كتابه سبحان الله ملء ما أحصى كتابه سبحان الله عدد كل شيء سبحان الله ملء كل شيء سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي اللهم إنا نعوذ بك من علم لا ينفع ومن عمل لا يرفع ومن عين لا تدمع ومن قلب لا يخشع ومن نفس لا تشبع ومن دعوة لا يستجاب لها اللهم إنا نعوذ بك من جهد البلاء ودرك الشقاء وسوء القضاء وجمادة الأعداء اللهم زيننا بزينة الإيمان واجعلنا هداة مهتدين اللهم يا مقلب القلوب ثبت قلوبنا على دينك ويا مصرف القلوب صرف قلوبنا إلى دينك وطاعتك لك عزت الكرام قابل عزت الكرام علي وقار مشاهدين والمشاهدات معزز أو محترم سامعين أو سامعات السلام عليكم ورحمة الله وبركاته آج ہمارا موضوع سخن ہے حدیث جبریل کے منتخب علمی اور عقدی فوائد اور مسائل گزشتہ دو درسوں میں حدیث جبریل ہی کے تعلق سے ہماری گفتگو جاری تھی اور آج بھی ہماری گفتگو حدیث جبریل ہی کے تعلق سے جاری رہے گی حدیث جبریل کے علمی فوائد میں سے ایک فائدہ یہ بھی ہے کہ اس حدیث میں اس بات کی جانب اشارہ ملتا ہے کہ اگر کبھی کسی طالب علم سے کسی قسم کی سخت مزاجی یا جفا کا ظہور ہو تو استاد یا شیخ کو چاہیے کہ اپنے اندر عاجزی انکساری تواضع عفو درگزر کا معاملہ کریں یہ فائدہ آپ نے کیسے اور کہاں سے حاصل کیا اگر آپ سے کوئی پوچھے تو آپ کہیں جبریل امین جب اس مجلس میں آئے صحابہ کرام کی مجلس لگی ہوئی تھی تو سنن ابو داؤد کی روایت کے مطابق مجلس کے کنارے ہی سے بلند آواز سے انہوں نے اللہ کے رسول محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا نام لے کر سلام کیا السلام علیک یا محمد صلی اللہ علیہ وسلم عام طور سے اس قسم کا ادب سے ناشناسی بدو لوگوں سے سرزد ہوتی تھی تو مجلس کے کنارے سے حضرت جبریل نے کوشش کی کہ وہ اپنے آپ کو مخفی رکھیں اور آئے تو اللہ کے نبی سے
बार बार एक रिवाज में बताया गया पहले कि अदनु मिन या मोहम्मद, क्या मैं आपसे करीब हो सकता हूँ या मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। कई मरतबा इस तरह का उन्होंने सवाल किया, अल्लाह के नबी ने कहा कि अदनु, आओ करीब आओ, आओ करीब आओ। करीब इतने आए और आकर नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के घुटनों से घुटने, पहले तो गर्दने फलाकते हुए आए और आके अल्लाह के नबी के पास सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तशहुद की वदा में बैठ गए। आदमी थोड़ा सा फासला रख के बैठता है, शागिर्द और उस्ताद के दरमियान भी फासला होता है, अदब का तकाजा है, एहतराम भी इसी बात का मुतकाजी है। लेकिन उन्होंने घुटने से घुटने मिलाए और अपने दोनों हाथ के हथेलियों को अपने राम पर रखने के बजाय अल्लाह के नबी के रामों पर रखा। सुनन नसाई की रिवायत में सारा हाथ मौजूद है, फवदा कफ्फैही अला फखिदै अन्नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। तो ये सारी बातें मिजाज के अंदर जफा, सख्ती और दुरुस्तगी का जरूर इजहार होता है। तो उस्ताद को सबर करना चाहिए, ऐसे मौके पर माफ कर देना चाहिए। ये क्या है कि मुझसे एकदम इतना लग के बैठा हो पीछे हट नहीं। तो अगर आदमी सामने वाला अदब से नाशना है, तहजीब और तमद्दुन से नावाकिफ है, तो उसके इल्मी मुस्तवा और अखलाकी मेयार के मुताबिक मामला करना चाहिए, न कि अपने इल्मी और अखलाकी मेयार के मुताबिक। एक और फायदा इस हदीस में, अल्लामा इब्ने हजर ने इब्नुल मुनीर से बुखारी के एक शायर हैं उनके हवाले से इन्होंने लिखा है और फतहुल बारी में बड़ी उमदा शरह है इस हदीस की। कहते हैं कि नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का इस हदीस के आखिर में एक फरमान के दा का जिब्रील उजाकुम युअल्लिमुकुम दीनकुम। ये जिब्रील अमीन थे, जब ये सवाल जवाब चल रहे थे तो जिब्रील अमीन थे, ये आए थे तुमको तुम्हारा दीन सिखाने के लिए, ये मुअल्लिम बनकर आए थे। आपने नोट किया होगा कि जिब्रील अमीन ने कोई तालीम नहीं दी, तालीम तो अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने दी थी। वो सवाल कर रहे थे, सवाल शागिर्द करता है तो जवाब कौन देता है? उस्ताद देता है। लेकिन नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कहा कि वो तुम्हें तुम्हारा दीन सिखाने के लिए मुअल्लिम बनकर आए थे, जाअकुम युअल्लिमुकुम दीनकुम, मुअल्लिम बनकर आए थे। तो चूंकि वो दीन सिखाने का सबब बन रहे थे, इसीलिए पहले नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपने आला दर्जे का सबूत देते हुए, बुलंद अखलाक का सबूत देते हुए इल्म को अपनी तरफ मंसूब नहीं किया, बल्कि किसकी तरफ मंसूब किया? जिब्रील अमीन की तरफ। अच्छा, आमतौर से हजरत जिब्रील अलैहिस्सलाम के ताल्लुक से मुसलमानों को कुछ वाजिबी सी मालूमात, सिर्फ इतना जानते हैं कि जिब्रील अमीन आप किसी से भी पूछ के देख लें, अच्छे अच्छे लोगों से, जिब्रील अमीन कौन है? वो कहते हैं तमाम नबियों के पास वही का पैगाम लाने वाले, और हमारे नबी मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास में पूरी जिंदगी भर, अल्लाह के नबी की जिंदगी भर वही का पैगाम जिब्रील अमीन ही लेके आया करते थे। यही एक वजीफा जिब्रील अमीन का अक्सर वेस्टर्न मुसलमानों को मालूम है, लेकिन हादिस का जब तदब्बो करेंगे, छानबीन करेंगे और आप गहराई में दीप में जाकर मुताला करेंगे गहराई और गहराई के साथ, तो मालूम होता है कि 30 से ज्यादा हजरत जिब्रील अलैहिस्सलाम के वज़ाइफ और उनके अमाल थे जो अल्लाह ताला ने उनको मुकल्लफ बनाया था। कभी किसी नबी और रसूल के पास वही के अलावा कोई खुशखबरी लेकर भी आया करते थे, और कभी किसी नबी के पास उस कौम पर अजाब की धमकी भी लेकर आया करते थे, और कभी अजाब नाज़िल करने के मुकल्लफ भी हुआ करते थे। जैसे लूत अलैहिस्सलाम की बस्ती को किसने पलटा था? हज़रत जिब्रील अलैहिस्सलाम। तो बहुत से वज़ाइफ हैं हज़रत जिब्रील के वही के अलावा भी, और हज़रत जिब्रील
नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के मुअल्लिम खास भी थे। नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के मुअल्लिम खास भी थे। अल्लामा हु शदीदुल कुवा सूरह नजम में अल्लाह ताला ने फरमाया कि नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को कुरान की तालीम, हदीस की तालीम, प्रैक्टिकल तालीम, अमली तालीम नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को वजू की, नमाज की, दो दिन तक, पहले दिन आपने हर नमाज के लिए वजू किया, बताया कि वजू इस तरह से किया जाता है, फिर पहले वक्त में पांचों नमाजें पहले वक्त में नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को लेकर आपकी नमाज पढ़ा के दिखाया, इस तरह से नमाज पहले वक्त में पढ़ी जाती है। दूसरे दिन नमाज का जो दूसरा वक्त होता है, आखिरी वक्त, इस नमाज का ये आखिरी वक्त है, उस वक्त आपने उनको नमाज पढ़ा के अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को, तो अमली तौर पर प्रैक्टिकल है, क्योंकि अमली तौर पर भी नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के खुद मालिक थे हजरत जिब्रील अलैहिस्सलाम। बरकत इस हदीस के फवायद बड़े अजीम हैं, सैकड़ों फवायद हैं। एक दो मजलिस में इस हदीस पर गुफ्तगू मुकम्मल नहीं हो सकती। अल्लाह इब्न हजर रहमतुल्लाह अलैह फतहुल बारी में लिखते हैं इस रिवायत के ताल्लुक से कि सही मुस्लिम में इमाम मुस्लिम को बहुत ही अजीम फजीलत हासिल है जो किसी दूसरे को हासिल नहीं। इसी वजह से बाद लोग उसे सही बुखारी पर भी तरजीह देते हैं। सही मुस्लिम को पढ़ना पढ़ाना बहुत आसान है, क्योंकि इमाम मुस्लिम रहमतुल्लाह अलैह ने एक ही रिवायत की तमाम असनाद को, तमाम तरीकों को एक ही जगह पे जमा कर दिया, जबकि सही बुखारी में ऐसा नहीं। एक एक हदीस को ढूंढने के लिए कितनी अबवाब में तलाश करना पड़ेगा, कितनी किताबों में आपको ढूंढना पड़ेगा, और इमाम बुखारी रहमतुल्लाह अलैह एक ही हदीस को उसके तजिए टुकड़े टुकड़े करके बहुत सारे मसाइल इसकी बात करते हैं। तो उन्होंने पहले नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से सुने हुए अल्फाज की अदायगी पर हिफाजत करते हुए रिवायत बिल मादा को टुकड़े किए बगैर आसानी को बेहतरीन मुतून के साथ एक जगह जमा कर दिया। और इमाम मुस्लिम निशापुर के थे। निशापुर में बहुत सारे लोगों ने इमाम मुस्लिम का तरीका अपनाया, कोशिश की बहुत इमाम मुस्लिम के तरीके पर चलने की, मगर मंजिल मुराद तक को नहीं पहुंच सके। जहां तक मुझे याद है 20 से ऊपर इमामों ने सही मुस्लिम पर मुस्तखरजात लिखे हैं। ये कौन कहते हैं? अल्लामा इब्ने हजर कहते हैं तहजीब तहजीब में, पाक है वो जात जो देखने वाला और पूछने वाला है। तो इमाम मुस्लिम को ये मनकबत की फजीलत हासिल है। तो ये जो सही बुखारी की रिवायत है उसमें हज का जिक्र नहीं, उसमें अरकान ईमान में से ईमान बिल कदर, तकदीर पर ईमान का, अच्छी और बुरी तकदीर पर ईमान का जिक्र नहीं है, लेकिन सही मुस्लिम की जो रिवायत है वो मुकम्मल 5 अरकान इस्लाम और 6 अरकान ईमान का तذکرہ मौजूद है। इमाम बुखारी रहमतुल्लाह अलैह की रिवायत में क़यामत के तालुक से, क़यामत की निशानियों के तालुक से जब जिब्रील अमीन ने पूछा तो आपने फरमाया क़यामत के मुताबिक तो मुझे कोई इल्म नहीं है, जैसे तुमको कोई इल्म नहीं। किसी इंसान को, किसी फरिश्ते को, किसी भी मखलूक को क़यामत के तालुक से इल्म नहीं दिया गया, तो तुमको भी नहीं दिया गया, मुझे भी नहीं दिया गया। तो जो अल्फाज आए हुए हैं सही बुखारी में, सौ अशराफ यहाँ के अल्फाज आए हुए, इमाम बुखारी की दूसरी रिवायत में और इमाम मुस्लिम की भी एक रिवायत में, वलाकिन सब मुहदिस और सही में हिब्बान में जो अल्फाज आए वलाकिन इन शित जबरतु का नशरा दिया। और इमाम बुखारी ने किताब उल इल्म में एक बात ही कायम किया है, बाब कौल अल मुहदिस हदथना व अखबरना व अंबाना وقال لنا الحميدي كان عند ابن عيينة حدثنا وأخبرنا وأنبأنا وسمعت واحدا. إمام بخاري
इस बार स्क्रिप्ट के जरिए से साबित करना चाहते हैं कि हदसना अखबारना अखबारना ये जो महदसीन कहते हैं तो सबके माना एक ही है, लेकिन इस तरह है महदसीन में इनके मान में हल्का सा फर्क है, लेकिन इजमा के तौर पर सबका माना एक इसे मालूम हुआ कि सही मुस्लिम और सही बुखारी और दीगर हदीस की किताबों में जो मुख्तलिफ अल्फाज आए हैं तो ये रिवायत है ना, रिवायत बिन माना इसको कहते हैं। और इमाम मुस्लिम ने इस रिवायत को मुफस्सल तफसीर के साथ मुकम्मल एक ही जगह पे बयान कर दिया। हदीस जिब्रील के फवायद में से फायदा ये भी है कि जिब्रील अमीन ने इस हदीस में 5 सवाल किए थे अल्लाह के नबी से, ईमान के बारे में, इस्लाम के बारे में, इस्लाम के बारे में, क़यामत के बारे में, और एक रिवायत के मुताबिक अख़बर ने हमारा दिया क़यामत की निशानियाँ, क़यामत के बारे में नहीं बता सकते कोई मसला नहीं, क़यामत की निशानियाँ तो बता दें। तो 5 सवाल किए थे, हर सवाल का अगर जवाब पाने के बाद सदत आपने बिल्कुल सही जवाब दिया ये कहते रहे, तो इससे हमारे बात समझ में आई कि जब कोई साहिब कोई मुफीद सवाल करे उसे जब सही जवाब मिलने पर, इतना बख्श जवाब मिलने पर अपनी दिल जमाई और हुजूर कल्बी का इजहार करना चाहिए, ताकि जवाब देने वाला भी मुतमईन हो जाए कि आप बिल्कुल समझ रहे हैं और उसको भी खुशी है कि भाई मैंने सही जवाब दिया। इस हदीस से अजीम फायदा और ये साबित हो रहा है वो ये है कि सहाबा किराम अकायद के बाद में सही हदीस इस्तेमाल करते थे। हजरत अब्दुल्लाह इब्न उमर उलमा और फुकहाए सहाबा में से सहाबा किराम ने सारे फकीह और सारे आलिम नहीं थे, तो उलमा सहाबा में चंद मशहूर सहाबा थे जैसे हजरत अली इब्न अबी तालिब, हजरत अब्दुल्लाह इब्न मसूद, हजरत अब्दुल्लाह इब्न उमर, हजरत अब्दुल्लाह इब्न आमर, हजरत अबू हुरैरा। तो इन जेल तो सहाबा में से एक अजीम तरीन सहाबी हैं, उनसे यहया बिन आमर और उनके साथी उमैद बिन अब्दुर्रहमान अमीरी उन्होंने आके सवाल किया, कहा कि बसरा में कुछ तकदीर के मुनकिरीन पैदा हो गए। सही मुस्लिम की रिवायत में जो तवील रिवायत है उन्होंने सिर्फ मसला बताकर खामोशी इख्तियार नहीं की बल्कि हजरत अब्दुल्लाह इब्न उमर ने उनको क्या बताया, मैंने अपने वालिद हजरत उमर से सुना, वो कह रहे थे कि एक मरतबा अल्लाह के नबी की मजलिस लगी हुई थी, उसमें अचानक एक आदमी उस मजलिस में आया, इत्तला अलैना फहद्दथनी अबी उमर बिन खत्ताब, मेरे बाप उमर बिन खत्ताब बयान करते हैं कि वो कहे नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को उन्होंने फरमाते सुना, इत्तला अलैना रजुल शदीद बयाद थियाब شديد سواد الشعر لا يرى عليه اثر السفر ولا يعرفه منا احد، ایک شخص ایسا اس مجلس میں اچانک آیا جس کے جسم پر انتہائی سفید کپڑے تھے اور اس کے سر کے بال انتہائی سیاہ تھے، یعنی دوسری روایتوں میں کہ احسن الناس وجھا انتہائی حسین و جمیل ان کا چہرہ تھا، خیر الناس ریحا وافضل الناس ریحا، ان کی جسم سے نہایت بہترین قسم کی خوشبو پھونک رہی تھی، تو عمدہ خوشبو لگا کر بہترین کپڑے سے تن کیے ہوئے تھے اور اپنے سر کے بالوں کو سنوارے ہوئے تھے، تو اس موقع پر صرف مسئلہ سمجھا کافی نہیں سمجھا حضرت عبداللہ بن عمر نے ایک طویل حدیث کو سنا کر مسئلہ سمجھایا، اچھا اس میں ایک اور بات یہاں چلتے چلتے ایک اور بات اس حدیث کا جاننے کی کوشش کرتے ہیں اور یہ علمی اور عقیدے کے تعلق سے فائدہ اس کا تعلق عقائد کے باب سے ہے،
सही हदीस जो खबर वाहिद हो, एक रावी सहाबे किराम में उस हदीस को रिवायत करने वाले एक रावी हो, तो अकायद के बाद में उसको कबूल किया जा सकता है, उसको खबर वाहिद कहते हैं। खबर वाहिद की दो किस्में हैं, एक खबर वाहिद मकबूल, दूसरी खबर वाहिद मरदूद। ये आप लोगों को जो हमारे जिनमें दावा सेंटर में शुरू शुरू में याद है, तो हदीस की मुस्तलाहत के सारे मुस्तलाहत 50 से ज़्यादा ज़ईफ हदीस की मुस्तलाहत और सही हदीस की किस्में, हसन हदीस की किस्में बताया था। तो हदीस खबर वाहिद जिसमें उस हदीस की तारीफ यह है, वो हदीस जिसके रावियों का सिद्क राजा हो, इतने रावी हैं, सारे रावियों का सच्चा होना राजे हो। मर्दूद हदीस वो होती है जिसके रावियों का सिद्क राजे ना हो, उसको ज़ईफ कहते हैं। ज़ईफ की फिर 50 किस्में हैं। तो खबर वाहिद इसमें हजरत अब्दुल्लाह इब्न उमर रावी हैं और वो अपने वालिद से रिवायत करते हैं। अगर इस हदीस को सहाबा किराम ने से अलग अलग सनदों से 8 सहाबा किराम ने रिवायत किया है, हजरत अब्दुल्लाह इब्न उमर हैं, हजरत उमर बिन खत्ताब हैं, हजरत अबू हुरैरा हैं, हजरत अबू ज़र रज़ी अल्लाह तआला अन्हु, हजरत अब्दुल्लाह हैं, मुख्तलिफ सहाबा किराम हैं। तो बहरहाल अकायद के बाद में सही खबर वाहिद हुज्जत है। कुछ लोग इसको हुज्जत नहीं मानते, लेकिन ये बात सही नहीं है। ये हदीस जिब्रील है से फायदा ये हुआ कि इसमें हदीस की दो तरह से रिवायत की जाती है, एक को रिवायत बिल लफ्ज कहते हैं, दूसरे को रिवायत बिल माना कहते हैं। तो इस हदीस में जितने उसके तरीके हैं, मुख्तलिफ तरीकों को जमा करने के बाद मालूम होता है कि ये रिवायत बिल माना है, क्योंकि उसके इस हदीस की जो मुख्तलिफ रिवायत हैं कुतुब हदीस से जमा करने के बाद, किसी हदीस में है कि जिब्रील अलैहिस्सलाम ने आके आपको नाम लेके कहा अस्सलामु अलैक या मुहम्मद, दूसरी रिवायत में अस्सलामु अलैक या रसूल अल्लाह, एक तीसरी रिवायत में अस्सलामु अलैक या नबी अल्लाह। क़यामत के ताल्लुक से सौफ़ीर का अन अशराकी है, एक दूसरे रिवायत में वलाकिन सअहद्दिथुका, एक और रिवायत में वलाकिन लहा अलामातुन तअरिफु बिहा औ तअरिफु बिहा, एक और रिवायत में फअख़बिरनी अन अमारातिहा फअख़बरहु। ये सारे मुख्तलिफ अल्फाज बता रहे हैं कि हर रावी ने सुनकर अपने अल्फाज में बयान किया हदीस को, जैसे उन्होंने समझा था। हजरत जिब्रील के सवाल और नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के जवाब को लफ्ज ब लफ्ज हर बहाव नकल नहीं किया, क्योंकि लंबी मजलिस थी। बहरहाल इसके फवायद बहुत अजीम हैं और बहुत ज्यादा हैं। इस हदीस के इल्मी फवायद में से एक फायदा ये भी है, किसी भी इल्मी मजलिस में आने वाले से उसका नाम पूछना जरूरी नहीं। लोग देख दस चल रहा है, लोग आ रहे हैं, हर आने वाले से आप कौन हैं, कहाँ से तशरीफ ला रहे हैं, आप अपना तारुफ करवाइए, नहीं सलाम कर रहा है। एक आदमी मजलिस में आ रहा है, आके बैठ ले। मजलिस से पहले अगर कोई काफिला आ रहा है, कोई वफद आ रहा है, तो पूछना बेहतर है, मुस्तहब है। लेकिन अगर किसी आने वाले से नाम और कुनियत वगैरह उसका तारुफ वगैरह ना पूछा जाए, तो कोई जरूरी कोई हर्ज नहीं, कोई जरूरी भी नहीं पूछना। सही बुखारी में किताबुल ईमान में एक रिवायत वक्त अब्दुल कैस के नाम से एक रिवायत इमाम बुखारी ने इसी हदीस के जमन में उसकी तरफ इशारा किया है बाप में, तो उसे मालूम होता है कि आपने उनसे पूछा था मनिल कौम और मनिल वफ, आप लोग कौन हैं और कहाँ से तशरीफ ला रहे हैं, तो ये पूछना अफजल है, मुस्तहब है, मसनून है।
अच्छा, इस हदीस का एक और फायदा ये मालूम हुआ कि सवाल करने वाले को एक या एक से ज्यादा सवाल करने की इजाजत है। आपने नोट किया होगा हदीस जिब्रील में जिब्रील अलैहिस्सलाम ने 5 सवाल किए थे, हसरे जरूरत या हालात के तकाजों के मुताबिक ये सवाल इकट्ठे भी एक साथ किए जा सकते हैं, फिर जवाब सुनने के लिए फिर मुकम्मल तरीके से फारिग होके आदमी बैठ सकता है, या एक बार दीगरे एक सवाल किया जवाब सुनने के लिए इंतजार किया, दूसरा सवाल किया फिर सवाल का जवाब मिल गया, तीसरा सवाल, तो एक बार दीगरे 5 सवाल इस हदीस में किए गए थे, इकट्ठे सारे सवाल पूछ कर जिब्रील अमीन जवाब सुनने के लिए बैठे नहीं थे। दोनों तरीके जायज, दोनों सलूक जायज है। इस हदीस की जो रिवायत सही बुखारी में और सही मुस्लिम में, उसमें यह है कि एक दिन नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम लोगों के सामने बैठे हुए थे, और सुनन अबू दाऊद में जो रिवायत हजरत अबू जर से और हजरत अबू हुरैरा से आई है, उसमें यह है कि नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास सहाबा बैठे हुए थे, आने वाला कोई भी अजनबी शख्स ये नहीं जानता था कि आप अल्लाह के नबी कौन है, सब के साथ बैठे हुए और अल्लाह के नबी के भी अपने आप को नुमाया करके नुमाया लिबास में इम्तियाज शान की तरह लोग होते हैं ना, कि लोग कितनी भी बड़ी मजलिस हो तो उस मजलिस का जो सरबरा होता है उसको पहचान लेते हैं उसके लिबास से, उसके आन बान से, शान से। अल्लाह के नबी बड़े मुतवादे बहुत सीधी सादी तबीयत के वो सीधा सादा लिबास पहना करते थे, तो साहबा ने कहा अल्लाह के रसूल, साहबा ने दरख्वास्त किया आपसे, हम आपके लिए मजलिस एक चबूतरा रखा छोटा सा एक जगह मट्टी की बना देंगे, तो उसको कुछ बिछा देंगे तो आप उसमें बैठा करें, लोग आते ही आपको पहचान लेंगे कि आप कौन है। अक्सर ऐसा होता था कि जब साहबा के दरमियान आप होते तो आने वाला पूछता था कि तुम्हें मोहम्मद कौन, मर्जी तुम्हें इब्न अब्दुल मुत्तलिब, मर्जी में अब्दुल मुत्तलिब, अब्दुल मुत्तलिब के पोते कौन है, क्योंकि आपके वालिद तो पैदा होने से पहले ही आपके वफात हो गई थी, दादा ने चूंकि आपकी परवरिश की थी चचा के बाद तो आप इसी से मशहूर हो गए। तो साहबा ने जब कहा तो आपने कहा ठीक है बना, तो आप उस मट्टी के बने हुए चबूतरे पे बैठा करते थे, तो ऐसे आप बैठे हुए थे, अल्लाह के नबी नुमाया नजर आ रहे थे, तो इससे मालूम हुआ कि मुअल्लिम के लिए उस्ताद के लिए जैसे इस वक्त आप देख रहे हैं ये कुर्सी और जगह बारिश बुलंद है आप लोगों की कुर्सियों से, तो इस तरह से ऊंचा बनाया जा सकता है उस्ताद के लिए शेख के लिए, ताकि अपने शेख को अपने उस्ताद को तमाम करो, एक उसी भी नीचे हो तो पीछे वाले मुमकिन है उन्होंने देख ना सके अपने शेख को, और खास तौर से लोग इस तरीके से फायदा उठा सकते तो करने में कोई हर्ज नहीं। इस हदीस का एक बड़ा फायदा यह है कि फरिश्ते इंसानों के पास इंसानी शक्ल में भी आते थे, कुरान मजीद में है कि जिब्रील अलैहिस्सलाम हजरत मरियम के पास इंसानी शक्ल में आए, فَتَمَثَّلَ لَهَا بَشَرًا سَوِيًّا, इंतहाई हसीन और जमील इंसान की शक्ल में आए थे, हजरत इब्राहिम और हजरत लूत अलैहिस्सलाम के पास फरिश्ते इंसानी शक्ल में आए थे, पहले हजरत इब्राहिम के पास मेहमानों की शक्ल में आए, हजरत इब्राहिम तो यही समझे कि ये मेहमान है मेरे, बगैर मेहमान के हजरत इब्राहिम खाते पीते नहीं थे, फौरन एक बड़ा बछड़ा जिबा करके उनके सामने घूम के पेश किया, उन्होंने कहा हम खाते नहीं, तो खौफ महसूस हुआ हजरत इब्राहिम को, फिर ये खाते नहीं तो कहीं कौन होंगे ऐसा कैसे, उन्होंने कहा कि हम तुम्हें खुशखबरी देने के लिए आए, अल्लाह आपको औलाद से नवाजेगा, फिर उसके बाद
हम लूत अलैहि सलाम के कौम पर आज़ाब नाज़िल करने के लिए पहुंचे। फिर हजरत इब्राहिम ने कहा कि इस उम्र में और ये बातें हजरत इब्राहिम अलैहि सलाम की बीवी सुन रही थी। फसक कत वजह इस उम्र में आप बुढ़ापे में होगा फरिश्ते बड़ी लतीफ किस्म की मखलूक हैं, नूरानी मखलूक हैं, अल्लाह ने उनको नूर से पैदा किया और सूरह फातिर में है कि अल्हम्दुलिल्लाह अल्लज़ी फातिर अस्समावात वल अर्द जाअल मलाइकति रुसुला उली अजनिहति मथना व थुलाथा व रुबा यज़ीद फिल खल्क़ि मा यशाअ इन्ना अल्लाह अला कुल्लि शैइन क़दीर। ये आयत सूरह फातिर की पहली आयत में फरिश्तों को दो पर दिए हैं, किसी को तीन तीन पर दिए हैं, किसी को चार दिए हैं और किसी को अल्लाह ताला ने बहुत ज्यादा पर दिए, जैसे जिब्रील अलैहिस्सलाम को सबसे ज्यादा 600 पर उनके अल्लाह ताला ने उनके साथ पैदा किया। जिब्रील नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास आए तो तशहुद में बैठने वाले की तरफा में बैठ गए बड़े अदब और एहतराम के साथ। इससे ये भी मालूम होता है कि तालिबे इल्म को अपने शेख के सामने बड़े अदब और एहतराम से बैठना चाहिए और नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इस हदीस के आखिर में फरमाया कि जानते हो हजरत उमर से, जानते हो उमर कौन थे? हजरत उमर ने कहा अल्लाह व रसूल आलम। तो इससे बात यही मालूम हुई कि हमेशा एम की निस्बत अल्लाह और उसके रसूल की तरफ साहब कराम बड़े बाअदब थे। जो चीज उन्हें मालूम नहीं होती थी तो अल्लाह और उसके रसूल की तरफ उस मामले को लौटा देते थे। रदा का जिबरी रुजाकुम युअल्लिमुकुम दीनकुम, ये जिबरील अमीन थे जो तुम्हारे पास तुम्हारा दीन सिखाने के लिए आए थे, मौलवी बन के आए। तालीम तो नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बजाते खुद दी थी लेकिन उसे इसलिए जिब्रील की तरफ मंसूब किया कि वो तालीम का सबब बने थे। मालूम हुआ कि अगर आपने इस हदीस के सबब उहुद में सुना होगा, शुरू में मैंने इस दर्स के आगाज में इस हदीस में बताया था कि मुस्नद इसहाक बिन राहवी और सही मुस्लिम में आपने ये रिवायत मौजूद है कि सहाबा किराम से फरमाया सलूनी, उससे पूछो। सहाबा किराम डर गए, हैबत में आ गए, अल्लाह के नबी की अजमत आपकी शख्सियत की आला शान की वजह से पूछने से डरते थे सहाबा किराम। तमन्ना करते थे कि कोई बद्दू बाहर से आए, लोग सवाल करें और हम जवाब सुनकर फायदा उठाए। तो जब सहाबा ने सवाल नहीं किया तो अल्लाह ताला ने जिब्रील अमीन को भेजा, तुम जाओ और ये और सवाल करो, लोग सुनेंगे उनको फायदा हो। इस हदीस में सही बुखारी और सही मुस्लिम की जो रिवायत है उसमें ये नहीं पता चलता कि जिब्रील अमीन, ये तो दूसरी रिवायतों से बताया था मैंने कि सुनन अबू दाऊद की जो रिवायत है 4698 नंबर पे 4698 उसका नंबर है, उसमें एक जिब्रील अमीन आए और मजलिस के किनारे ही खड़े होकर बुलंद आवाज से उन्होंने कहा अस्सलाम अलैका या मोहम्मद, सलाम किया। सही बुखारी सही मुस्लिम में सलाम का तज़किरा नहीं मिलता। और सलाम करने के बाद दूसरी रिवायत में है कि उन्होंने करीब आने की इजाज़त मांगी, जब आपने इजाज़त दी और इसी रिवायत है सलाम करने वाली जो रिवायत है बिल्कुल सही रिवायत है, मुस्नद अहमद की रिवायत है, उसकी सनद सही है। فَأَسْنَدَ رُكْبَتَيْهِ إِلَى رُكْبَتَيْهِ وَوَضَعَ كَفَّيْهِ عَلَى فَخِذَيْهِ, इस जुमले पे हाफिज़ इब्न हजर रहमतुल्लाह अलैह कहते हैं कि कुछ मुहद्दिसीन ने कहा कि जिब्रील अमीन ने अपने दोनों हाथ के हथेलियां अपने रास्ते पे रखी, लेकिन हाफिज़ इब्न हजर
अपने दोनों घुटनों को अल्लाह के नबी के घुटनों से मिलाया सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और अपने दोनों हाथ की हथेलियों को अल्लाह के नबी के नाम पर रखा। इसकी सराहत जब मौजूद है तो सही मुस्लिम के शरे इमाम नवी ने कहा कि नहीं ये बड़ी बेअदबी है अल्लाह के नबी के जिब्रील अमीन कैसे अपने हाथ अल्लाह के नबी के नाम पर रख सकते हैं। जो सराहत सुन्नत नसाई की रिवायत में मौजूद है तो मुझे और आपको कबूल कर लेना चाहिए। शदीद बयान किया शदीद सवाल शाह ला यरा अलैह अथर सफर और एक रिवायत में कि अहसन الناس وجها واطيب الناس ريحا كان ثيابه لم يمسها دنس। तो इन जुमलों से मालूम होता है कि जब भी हम कोई किसी दीनी मजलिस में जाए तो अच्छे उमदा नहा धोकर बन सवार कर साफ सुथरे कपड़े का लिबास में मरंगूस होकर अच्छे कपड़े जेब तक करके उलमा फुदला दीनी रूहानी मजलिसों में बैठे किसी भी बड़ी मजलिस में शिरकत करें तो जिब्रील अमीन ने ये प्रैक्टिकल करके दिखाया। ये सबक मुसलमानों को सिखाया कि दीन की मजलिस में अल्लाह के नबी की मजलिस में कुरान हदीस की मजलिस में जाना चाहते हो गंदे लिबास में मत जाओ, अच्छी शक्ल बना के जाओ, अपने आप को संवार के जाओ। तो बेहतरीन शक्ल में असमना से बोझन लोगों में सबसे खूबसूरत नजर आ रहे थे, उनके जिस्म से बड़ी उमदा खुशबू फूट रही थी, बेहतरीन इत्र लगा के आए और उनके जिस्म पर गंदगी के कोई कपड़ों पर कोई आसान नजर नहीं आ रहे। आमतौर से बाहर से कोई आदमी इस हदीस के जो जुमले से मालूम होता है सहाबा ने आपस में एक दूसरे से बात रिवायतों में इससे पता चलता है आपस में कहा कोई भी तो इस शख्स को नहीं जानता, बाहर से आया शख्स लेकिन वो सफर के आसार भी तो नजर नहीं आ रहे और आने वाला बाहर से आता है तो किसी सवारी पे आता है या पैदल आता है और उसके पास सवारी भी नहीं, अचानक जाहिर हो अचानक के लिए जुबान में आता है इस तरह आएगा अचानक नमूदार हुए। अच्छा नमूदार होने के बाद बाहर से आया और शख्स सवाल पूछने के बाद वापस जाने जाते हुए इंतजार करता है कोई उसकी मेहमान आवाज़ करता है बाहर से आने वाले जैसे ही निकला तो पहले नबी का बंधु आ रही है उसको वापस कर दो। मदीने से बाहर निकलने के जितने मनाफिस थे रास्ते थे सारा सब रास्तों के कोई इधर कोई उधर शुमार जुनूब मशरिक मगरिब सारे रास्तों के इधर पड़े किसी को नजर नहीं आए तब मालूम हुआ कि वो जिब्रील अमीन थे। तो दीन सिखाने के लिए तालीम देने के लिए जो शख्स बैठे वो भी अपने अच्छे लिबास में बैठे और जो लोग दीन सीखने के लिए जाए जिब्रील अमीन ने अपने हाल से अपने मकाल दोनों के साथ तालीम दी वो बेहतरीन और साफ सुथरे लिबास में थे उनको बड़ी अच्छी लगा के मजलिस में हाजिर हुए थे तो उन पर सफर की थकावट और बैर कुचे के कोई आसार और निशान भी नहीं। अच्छा इस हदीस से एक और बड़ा वायदा ये मालूम हुआ कि अहले इल्म की मजलिस में लोग बहुत सारे मौजूद हैं लोगों को किसी मसले की जरूरत होने के बावजूद वो पूछ नहीं रहे डर रहे आलिम से पूछने के लिए डर रहे और एक आदमी हिम्मत करके पूछ ले एक नियति के साथ उससे मालूम है मसला लेकिन इसके बावजूद अगर वो सब लोगों के सामने सवाल करे इस तरह लोगों की दीनी जरूरत पूरी हो जाने की नीयत से तो इस तरह पूछना इल्म रखने के बावजूद सवाल करना ये जायज है दूसरों को उसका इल्म होने के लिए। हदीस जिब्रील के फवायद से एक बड़ा फायदा ये मालूम हुआ कि लोगों के साथ मेल जोल उनके साथ उठना बैठना ताल्लुकात रखना उस वक्त वहदत तन्हाई से अफजल है। शर्त है कि आदमी को अपने दीन ईमान और अखलाक के जाया होने का अंदेशा न हो। अगर हम लोगों के साथ बैठेंगे तो हमारा दीन अगर जाये हो आदमी कितने भी मुबतला हो तो
तो ऐसे लोगों के साथ नहीं बैठना चाहिए। आपको अगर मालूम है कि आदमी नेक है, इल्म वाला है, तकवे वाला है, बाखलाक है, इसके साथ बैठेंगे तो हमें जैसे इतर फरोश के साथ बैठेंगे तो खरीदेंगे नहीं, तो कम से कम क्या क्या क्या, क्या, क्या मिलेगी, खुशबू और सुनेंगे बेहतरीन। और अगर इख्तलाफ की वजह से आदमी को अपने दीन और ईमान और अखलाक के मुतासिर होने जाहिर होने का अंदेशा हो तो ऐसी हालत में उसदत वहदत और तन्हाई में आफियत है। और नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने किताब अल फितन में एक हदीस जिक्र किए हैं कि आखिरी दौर में फितने का जमाना होगा, फितने जमीन से भी उड़ेंगे, आसमान से भी बरसेंगे, और पूरी जमीन जब फितनों की आबादगाह बन जाएगी तो उस वक्त आदमी का सबसे बेहतरीन माल उसकी चंद बकरियां होंगी जो अपने बकरियों को लेके पहाड़ों में इधर उधर जहाँ पानी होगा वहाँ अपनी बकरियां चराकर उसी पर अपने परवरिश करता रहेगा और अपने दीन के हिफाजत करता रहेगा। तो ऐसी सूरत में ऐसे फितने के मौके पर जिससे इंसान गुमराह होकर अल्लाह के जिक्र से उसकी इताअत से गाफिल होने का अंदेशा हो तो लोगों के साथ मिलना जुलना उठना बैठना ये बेहतर नहीं। और अगर एक शख्स के पास अल्लाह ने इल्म दिया है वो अपने आप को उन फितनों से महफूज रखकर लोगों की इस्लाह कर सकता है तो उसको लोगों के साथ इख्तलाफ करना चाहिए। इस हदीस से जिब्रील से एक फायदा ये भी हमें मालूम हुआ कि तालिबे इल्म को मुतालिम को अपने उस्ताद और शेख के साथ गियाबन और हुदूरन चाहे उस्ताद सामने मौजूद हो या न मौजूद हो उसने अदब का एहतराम का मामला करना चाहिए, खंदा पेशानी के साथ उनके साथ पेश आना चाहिए, तबसुमरे चेहरे के साथ फरमीदा तर्ज गुफ्तगु करना चाहिए। उसने अदब का इजहार आदमी के अकवाल से अफाल से होता है और गुफ्तगु के दौरान बुलंद आवाज से नहीं बात करना चाहिए। और कभी कुछ मालूम इंसान के पास रहती है, अगर शेख के पास मालूम नहीं है ये कैसा शेख, हमने पढ़ के मालूम हासिल करनी है, इतनी बड़ी डिग्री बता रहे हैं कि इनके पास है, ये कैसा शेख, उसका मजाक लोग उड़ाते हैं। लोगों के दिलों से आजकल मशाइख का उलमा का अदब और एहतराम उठता जा रहा है, रुसत हो रहा है, तो उनकी इज्जत और अदब और एहतराम उनके सीने में जो दीन का इल्म है शरीयत का इल्म है उसकी वजह से होना चाहिए। बहरहाल अल्लाह ताला मुझे और आपको अपने असातिज़ा मशाइख का एहतराम करने की तौफीक अता फरमाए। बड़े फवायद में से एक फायदा ये भी है कि हमारे दीन में एक चीज होती है करीना, कराइन पर अमल करना जायज है। वो कहां से हमने ये फायदा हासिल किया, मदसी ने एक कायदा बनाया है और बाद में कहा कि अमल बिल कराइन सहीह है सहीह। साहबा ने कहा कि ला युरा अलैहि अथरु सफर, उन पर सफर के कुछ आसार भी नहीं दिखाई दे रहे थे, तो मालूम नहीं हुआ कि सफर के आसार क्या है, थकन, आदमी की थकावट, थकावट भी नजर नहीं आ रहा था, एकदम फ्रेश। अच्छा था, सफर से आता है तो आदमी के कपड़े गर्दोगुमा से हटे हुए होते हैं, मैले कुचेले होते हैं और आदमी के जिस्म पर भी गर्दोगुमा होती है, आदमी के पास सवारी भी होती है सफर से, लंबे सफर से आने वाले के लिए, पैदल भी आ रहा है तो हाँ पैदल आने वाले के चेहरे पर उसके जिस्म पर गर्द गुबार तो होती है, और खासतौर से सहारा का सफर करने वालों के लिए तो कुछ कहना ही नहीं। तो सहारा ने इस तरीके से ये अंदाजा लगाया गया कि मुसाफिर ही नजर नहीं आ रहा, मुसाफिर होता तो इसके कपड़े इतने साफ सुथरे नहीं होते और इसके जिस्म पर तो लग रहेगा कि बिल्कुल नहा धो के शख्स बेहतरीन कपड़े जेब तन करके आया हुआ। इस हदीस का एक अजीम फायदा ये भी है, आदमी को किसी भी मसले के मुताबिक सही रखने सच्ची जानकारी होने के बावजूद दूसरों की तालीम की गरज से खुद को मालूम है एक मसला
बहुत सारे साथी हमको मालूम नहीं है, तो शेख से सवाल इसलिए करता है कि भाई दूसरों को भी मालूम हो जाए, और सवाल मालूम उसके बाद जिब्रील अमीन को हर सवाल का जवाब मालूम था, इसलिए हर सवाल के जवाब पर क्या कहते थे, सदर। आपने बिल्कुल सही कहा, तो मालूम हुआ कि तस्दीक भी करना चाहिए और अगर ऐसा सवाल करने की जरूरत पड़े। और इससे एक बात ये भी मालूम हुई कि मुंताजी आयात जो सही मुस्लिम के इशारे हैं वो कहते हैं कि अगर किसी तालिबे इल्म में से कोई आदमी सवाल ना करे, हिम्मत ना करे सवाल करने की, तो खुद शेख को सवाल करके अपने दस का आगाज करना चाहिए। जब सवाल खुद शेख करेंगे तो लोग जो मजलिस में बैठे हुए हैं इस सवाल का जवाब क्या देंगे शेख आगे चल के, इस तरह से वो शेख के साथ जुड़े रहेंगे, इधर उधर उनके जहर बटेंगे नहीं, बाहें इधर उधर, खुद सवाल करना चाहिए। मिसाल के तौर पर अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कई अपने हदीसों में अपने दस का आगाज सवाल से करते थे। अतदरुना मन मुफलिस, जानते हो कि मुफलिस आदमी कौन है? सहाबा ने कहा अल मुफलिस मीन अल मुफलिस फी नमल लदरहा लवला मता, मुफलिस वो है जिसके पास रुपया पैसा माल दौलत नहीं होती। इसी तरीके से बहुत सारे सवाल हदीसों में आते हैं कि अल्लाह के नबी ने अपने दस का आगाज सहाबा को जब हदीसें सुना देते अतदरुना मन मुस्लिम तदरुना मन मुमिन, इस तरह के सवाल हदीस में बहुत सारे हैं। और सही बुखारी की किताब में बल्कि सही बुखारी के दसवें मकाम पर यह हदीस मौजूद है, सहाबा बैठे हुए थे, अशरे मुबशरा भी थे उसमें, बड़े बड़े सहाबा दस बड़े दिलकर सहाबा थे, उसमें छोटे से बच्चे भी थे, हजरत उमर के बेटे अब्दुल्ला बिन उमर। आपने कहा कि दरख्तों में से एक दरख्त ऐसा है जो सदाबहार है, जिसके पत्ते कभी नहीं गिरते, और उस वक्त अल्लाह के नबी खजूर का जो दरख्त का गुदा होता है जुम्मा कहते हैं उसको, वो तनाव फरमा रहे थे, वो खा रहे थे, और हजरत अब्दुल्लाह इब्न उमर देख रहे थे, कहा कि ये दरख्त तो खजूर ही है, उनके दिमाग में आई बात, लेकिन मेरे मुखालिफ अबू बकर अब्दुर्रहमान बिन औफ ऐसे बड़े बड़े सहाबा बैठे हुए, उनकी मौजूदगी में वो सब उनको पता नहीं, मैं बताऊंगा तो बड़ी शर्मिंदगी होगी उनकी, इससे अच्छा है कि तुम खामोश रहो, मजलिस से निकल देगा आपा, मुझे उसका जवाब मालूम था। अल्लाह के नबी ने बाद में बताया इन नखला खजूर। इस तरीके से सवाल को अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम किया करते थे। और जब भी कोई सवाल करे तो किसी भी आलिम से किसी भी शेख से सवाल करें तो नफा बख्श सवाल करना चाहिए, फायदा मंद सवाल करना चाहिए, फजूल किस्म के ना यानी सवाल से खुद भी बचना चाहिए। और इस तरह से कुरान मजीद में भी ला तसअलू अन अशिया इन तुब्दु लकुम तसुक्कुम, ऐसे चीज़ों के मुतालिक पूछो मत, अगर उनका जवाब दिया जाए तो तुमको बुरा लगे। तो जिसका कोई जिस सवाल के पीछे कोई फायदा ना हो, कोई नफा ना हो, नहीं करना चाहिए। जिब्रील अमीन ने जितने सवाल किए उसमें से एक सवाल कयामत के बारे में था, इसीलिए अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फौरन उनको क्या कहा कि इसके बारे में मुझे भी मालूम नहीं है, तुमको भी इसका इल्म नहीं है, अगर तुम चाहते हो तो मैं कयामत की निशानियों के बारे में तुम्हें कुछ निशानियों को जान लेंगे तो कुछ फायदा तो होगा, ये निशानियां उनका जोर होगा तो कयामत आ जाएगी, ओके, जिस चीज के बारे में बताया ही नहीं गया तो उसकी खोर भी क्यों लगे आदमी। तो नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कयामत की निशानियों के बारे में ये जो बताया इजाफी फायदा था, तो सहाबे बहुत सारे हदीसों में ऐसी बातें आई हैं, सहाबा ने एक सवाल किया लेकिन नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सवाल से बढ़कर और भी कुछ मजीद जवाब दिए। साहब के तौर पर सुनन इब्ने माजा की एक रिवायत है, जा अरजुल मिला रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, अल्लाह के रसूल मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास एक आदमी आया,
उसने कहा या रसूल अल्लाह ऐ अल्लाह के रसूल इन्ना नरकबुल बहर हम हमेशा अक्सर तिजारत के गरज से किसी भी गरज से समंदर की सफर करते हैं ونحمل معنا القليل من الماء पीने के लिए थोड़ा सा हम अपने पास पानी अपने साथ पानी रख लेते हैं فإن توضأنا به عطشنا अगर हम इसे वजू कर लेंगे तो ये पानी खत्म हो जाएगा फिर हम हमें पीने के लिए पानी नहीं रहेगा अफला तवद्दउ मिन माइ البحر क्या हम समंदर के पानी से वजू कर सकते हैं सवाल ये तो अगर आप ये फरमा देते ना तवद्दउ अगर तुम आप फरमाते हैं तुम वजू कर सकते हो जवाब बिल्कुल कंप्लीट था लेकिन नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया हुवा तहूर माहू अलहिल मुहतद समंदर का पानी पाक है तहूर का माना पाक भी है और पाक करने वाला भी तुम उससे नहा भी सकते हो वजू भी कर सकते हो उसका जो मुर्दा है मछली वगैरह जो भी खाने के जानवर जायज है वो मर भी जाए तो तुम वो खा सकते हो हलाल तो सवाल समंदर के मुर्दा जानवरों के ताल्लुक से नहीं था वजू करने के ताल्लुक से था आपने ये भी बताया कि उसके पानी से सिर्फ वजू करना ही जायज नहीं है वजू भी कर सकते हो तहो नहा भी सकते हो पाकी भी हासिल कर सकते हो नहाना धोना सारी चीजें अच्छा इस हदीस में एक अजीम फायदा ये भी मालूम हुआ कि तालीम के वक्त तलबा को अपने मशायख और उलमा से जितना ज्यादा करीब होकर बैठ सकते हैं बैठना चाहिए जिब्रील अमीन ने आते ही पहले सलाम किया अस्सलाम अलैका या रसूल अल्लाह हदीस के किनारे से ही फिर अदनु मिनक मजलिस लगी हुई है मजलिस के अदब के खिलाफ है कि मैं पढ़ाते हुए आगे बढ़ूं लेकिन मैं आपकी इजाजत से आगे आना चाहता हूं तो आपने कई मरतबा सवाल किया है तो हर सवाल के जवाब में उदनु करीब हो जाओ कोई बात नहीं आ जाओ करीब आ जाओ आपने उनको करीब किया सारा अल्लाह के नबी की आदत थी कि जब भी कोई आदमी आपसे कोई सवाल करता तो आप उसको जवाब और कोई भी चीज मांगता था मुतालबा करता था तो मना नहीं करते थे आदमी का तकाजा है कि भाई मैं आपसे करीब बैठ के आपसे कुछ पूछना चाहता हूँ आप कह सकते थे कि यहीं बैठ के पूछो अब उस आदमी को दिल में एक बात होती कि मैं आपसे नजदीक आना चाहता हूँ आपने नजदीक आने नहीं दिया तो आपने कहा आ जाओ कोई मसला नहीं कई मरतबा सवाल करने के बाद भी तो उसका एक बड़ा फायदा क्या होगा दर्स के दौरान आदमी गफलत का शिकार नहीं होता जो लोग नजदीक बैठते हैं हमेशा चौकन्ना रहते हैं कहीं शेख हमसे कोई सवाल कर लें तो हम इधर उधर हो जाएंगे आजकल मोबाइल के बला का जमाना है तो लोग पीछे बैठकर भी जुमा के दिन आपने नोट किया होगा नौजवान बच्चे अल्लाह को हिदायत दें जुमा के दिन भी खुतबे के दौरान मोबाइल खोल के बैठे रहते किसी जुमा में मुझे अच्छी तरह से याद है कि बूढ़े बुजुर्ग ने जवान बच्चे को उठ के जो कहा तो फिर वो देखे रख तो ऐसे आजकल के जमाना जो मोबाइल की बला का जमाना है अल्लाह के इस बला से हम सबको महफूज रखे जब मजलिस में सवाल जवाब हो रहे हैं अरे सवाल तो मैंने नहीं किया मुझे क्या जरूरत है इसके जवाब सुनने की नहीं कोई भी सवाल करे अगर उसका जवाब उस सवाल का जवाब आपको मालूम भी हो तो गौर से सुनना चाहिए बहुत मुमकिन है कोई ऐसी चीज या तरीका जो इस्तेदार का तरीका है दलील को अवज करने का तरीका है वो आपके लिए नया हो जवाब मालूम होने के बावजूद दलील से इस्तेमाल और इस्तेदार का तरीका हर शेख का अलग अलग होता है मुनफरिद होता है तो उससे वाकफियत तो हो जाएगी और बार बार एक चीज आप सुनते रहेंगे तो वो आपके इधर तख्यात और कलाम तकाबुदारा फिर कल जब बार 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 दोहराई जाती है तो वो दिल में अच्छी तरह राशिक होकर बैठ जाती है
इस हदीस का एक फायदा ये भी मालूम हुआ कि सफेद लिबास देह तन करना, सफेद लिबास पहनना मसनून और मुस्तहब है, और खुद नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को भी सफेद लिबास बहुत पसंदीदा था आपका। सही बुखारी में बाब ज़ियार बिर कफन, एक बाब कायम किया है इमाम बुखारी ने कि कफन के लिए सफेद कपड़े इख्तियार करना चाहिए। हजरत समूरा बिन जिंदल से आपने फरमाया इल्मे सुहार ही थियाब अल-बीर, आपने हुक्म दिया कि सफेद कपड़े पहनो। अब जो लोग रंगीन कपड़े पहने हुए हैं ये नाजायज नहीं है, पहन सकते हो, लेकिन सफेद कपड़े पहनने का यह हुक्म मसनून और मुस्तहब है, वाजिब नहीं। ये क्या हुआ, हम तो सफेद कलर के कपड़े पहनते हैं और जब आपको सफेद कपड़े पहनने का हुक्म दे रहे हैं, सफेद कपड़े पहनो ये मसनून है, मंदूब है, मुस्तहब है। और आपने ये भी फरमाया कफिन उफिया मुर्दा कम, और इन्हीं सफेद कपड़ों में अपने मुर्दों को कफन पहनाओ। तो जुबरील अमीन भी जो आया थे तो शदीद बहराव इस्तियार शदीद, तो इंतहाई सफेद कपड़े पहन के लगता था कि अभी सिलवा के इधर पहन के निकले हैं। इस हदीस से नमाज रोजा जकात हज की मशरूयत साबित और मालूम हुई। इसमें रमजान का रोजा, रमजान के महीने का रोजा कहने के बजाय सौमिश्रे रमजान कहने के बजाय सौम्य रमजान कहा गया, तो रमजान का रोजा भी ऐसा कह सकते हैं, रमजान के महीने का रोजा या माहे रमजान का रोजा, ये सही बात है। लेकिन अगर कोई ये कहे कि रमजान के रोजे तो ऐसा कहना जायज है, इस हदीस से सबूत मिलता है। तो इस हदीस के फवायद बड़े अजीम हैं और बहुत ज्यादा हैं। अल्लाह हमें और आपको इसके फवायद से इस्तिफादा करने की तौफीक अता फरमाए। इस हदीस में ईमान के छह अरकान का वजूब साबित होता है। इस हदीस से अल्लाह इब्न हजर ने सही बुखारी की शरह में फतहुल बारी में ईमान के अरकान के ताल्लुक से बड़ी खूब बहस की है, उपढ़ने से ताल्लुक रखती है। ईमान के छह अरकान हैं, अल्लाह पर ईमान, फरिश्तों पर ईमान, आसमानी किताबों पर ईमान, अल्लाह के नबियों पर ईमान, आखरत पर ईमान और अच्छी बुरी तकदीर पर ईमान। ईमान के तमाम अरकान का जुबानी इकरार, कलबी तस्दीक करने, उसके तकाजों को पूरा करने वाले को ही मोमिन कहा जाएगा, और जिसने छह बुनियादी अरकान में से किसी एक को भी जान बूझ कर आमदन कसदन इनकार कर दे तो उसका ईमान सही नहीं। नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से जिब्रील अमीन ने ईमान के मुताबिक सवाल किया था, आपने ईमान के छह अरकान बता दिए हमको। तो ये बात की दलील है कि एक मोमिन से छह में से छह ईमान के अरकान का इकरार जरूरी है। अगर एक आदमी कहता है मैं तकदीर को नहीं मानता पांच को मानता हूं तो क्या वो मोमिन कहलाएगा? नहीं। अरे अब्दुल्लाह इब्न उमर ने ऐसे लोगों से कहा कि इन्नी बरीउन मिन्हुम तो अखबिर हो। दो साथी जो बसरा से आए हुए थे, इस हदीस के आधार में सही मुस्लिम की रिवायत, आपने कहा कि उनसे बताओ कि मैं उनसे बरी हूँ, वो मुझसे बरी हैं, और तकदीर पर अगर वो ईमान नहीं लाएंगे तो वो मोमिन नहीं कहला सकते। तो ईमान एक मोमिन से छह में छह अरकान का इकरार और उनकी तस्दीक मतलब है। अगर किसी ने नबियों और रसूलों पर ईमान लाया और सिर्फ एक नबी की नबूवत या रसालत का इनकार किया, तो कहता है कि मैं तमाम नबियों को मानता हूँ सिर्फ ईसा को नहीं मानता अलैहिस्सलाम, तो क्या वो अरकान इस्लाम पर अरकान ईमान पर ईमान लाने वाला कहलाएगा? नहीं, उसका ईमान दुरुस्त नहीं है, सही नहीं। अगर किसी ने तमाम फरिश्तों को कह रहा मैं उस पर मेरा ईमान है लेकिन जिब्रील अमीन हमारे दुश्मन है इसलिए मैं यार यहूदी क्या कहते थे, ये तो हमारा दुश्मन फरिश्ता है, उस पर वो ईमान लाने के लिए तैयार नहीं थे, इसलिए उनका ईमान फरिश्तों पर
ईमान उसी वक्त दुरुस्त होगा जब तमाम फरिश्तों पर जिनको हम जानते हैं जिनको हम नहीं जानते अल्लाह ने जितने भी फरिश्ते पैदा किए सब पर हमारा ईमान होगा तभी हमारा ईमान दुरुस्त होगा। अल्लाह से मेरी दुआ है कि अल्लाह ताला मुझे और आपको इस हदीस के मजीद फवायद को समझने की तौफीक अता फरमाए। वसल्लल्लाहु अला नबीना मुहम्मद वजज़ाकुमुल्लाहु खैरा।